नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप इस थंबनेल से देख पा रहे होंगे कि हम इन वीडियो में उन उपचारों के बारे में बताएंगे जो हमने खुद पर, अपने जानने वालों पर, अपने सगे संबंधियों पर आजमाए हुए हैं, जिनकी फीडबैक और रिजल्ट हमें पता है और कमियां भी मालूम हैं। इस श्रृंखला का केवल यही उद्देश्य है कि कुछ उपाय और उपचार आपके काम आ सके तो हम अपनी जिंदगी को सफल मानेंगे। ये सब सरल उपचार हैं, पर बहुत बेहतर काम करते हैं। आप सभी के पास भी कोई उपाय और उपचार हो जिससे आपको फायदा मिला हो। आप सभी का स्वागत है। आप लोग कमेंट में भेजिए। हो सकेगा तो आपका आभार प्रकट करते हुए उस पर भी वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे और आपके द्वारा बताए के उपाय से अगर किसी का फायदा होगा तो आप भी पुण्य के भागी होंगे और देश का भी भला होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज के इस वीडियो में छोटे बच्चों की खांसी के बारे में बताएंगे। ये करीब 22 साल पहले की बात है। छोटी बहन के यहाँ गुड़िया हुई। 7 से 8 महीने की होने के बाद उसे खांसी हुई। डॉक्टर से दवाई दिलवाई गई, ठीक हो गई। फिर 15 दिन बाद फिर बीमार हो गई। फिर डॉक्टर से दवाई दिलवाई गई, फिर ठीक हो गई। पर अब यही होने लगा, महीने में 15 दिन ठीक रहती, 15 दिन बाद फिर डॉक्टर पर ले जाना पड़ता तो घर के सब परेशान हो गए। हमसे पूछा तो हमने कहा कि रात को सोते समय दूध में बादाम के तेल की 10 बूंदें मिलाकर उसे पिलाओ। पर बच्चे कैसे पिए? साल भर की गुड़िया थी। तो हमने बताया कि पहले 1 चम्मच में थोड़ा दूध लेकर उसमें बादाम का तेल डालकर पिला दो, फिर दूध की बोतल पिला दो। ऐसा करने के 1 महीने बाद दोबारा डॉक्टर पर नहीं ले जाना पड़ा। 3 महीने तक लगातार कराया। फिर उसके बाद जब जब सर्दियां आती थी तब सर्दियों में लगातार दूध में देते रहे। बाद में उसका छोटा भाई भी हुआ तो उसे भी देते रहे तो खांसी की समस्या नहीं हुई। सबसे अच्छा उपाय तो यही है कि आप पैदा होने के साथ ही सुवर्ण प्राशन देते रहें तो बच्चों की इम्यूनिटी इतनी स्ट्रांग हो जाती है कि उन्हें कोई बीमारी आसानी से नहीं पकड़ती। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।